कैसे हो दोस्तों, और हार्डवाइजर में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है प्रतीक। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं एक 1.5 लाख का पीसी बिल्डिंग गाइड। तो एक्चुअली हमने प्रीवियसली एक 1.5 लाख का पीसी बिल्डिंग गाइड बनाया था, लेकिन उसमें हम लोगों ने राइजन यूज़ किया था। इसलिए बहुत सारे लोगों को ये पसंद नहीं आया था। बहुत सारे लोग पसंद किए थे, लेकिन बहुत सारे लोगों ने बोला था कि इंटेल ने क्या दोष किया। तो एक्चुअली इस वीडियो में हम लोग इंटेल को लेके एक बिल्ड बनाएंगे। ये एक्चुअली गेमिंग और एडिटिंग या फिर अगर आप स्ट्रीम करना चाहो उसमें भी आपको बहुत हेल्प कर देगा। तो मैंने देखा है इस टाइम पे जो कंपोनेंट का प्राइस है, जो जिस टाइम में ये वीडियो बन रहा है उसके टाइम के हिसाब से मैंने जो बेस्ट कंपोनेंट्स है 1.5 लाख के अंदर, उसको ही मैंने सिलेक्ट किया है और दिया है। अगर आप चाहो तो थोड़ा इधर उधर कर सकते हो, लेकिन आपको शायद वीडियो ये अच्छा लगेगा, तो ज़्यादा बकबक नहीं करूँगा। बिना वक्त गवाए शुरू किया जाए। और दोस्तों, जोन कैफ़े के साथ मेरा कुछ बातचीत हुआ है, जो इंडिया का वन ऑफ द बेस्ट गेमिंग कैफ़ेस है। आपने अगर व्लॉग नहीं देखा तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो जोन कैफ़े के जो ओनर है उनके साथ थोड़ा बहुत बातचीत हुआ है। तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स और बहुत सारे अनबॉक्सिंग्स के साथ साथ रिव्यूज़ और बहुत सारे बीट्स, एक्चुअल बीट्स इस चैनल में आने वाला है। तो उसके लिए मुझे 7 या 8 दिन का टाइम चाहिए। उसके बाद से आप लोगों को अनबॉक्सिंग और बीट्स आना शुरू हो जाएगा इस चैनल में। तो स्टे सब्सक्राइब्ड। और दोस्तों, अगर आप चैनल में नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और उसके साथ साथ साइड में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए इंस्टेंट नोटिफिकेशंस के लिए। ओके दोस्तों, तो पहले आते हैं प्रोसेसर में। तो ये कोई राइजन बिल्ड नहीं है, क्योंकि पिछले वाला जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें राइजन का बिल्ड था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है, आपको कार्ड्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है इंटेल का Core i7-8700 के प्रोसेसर। टॉप ऑफ द लाइन प्रोसेसर है फ्रॉम इंटेल। ये 6 कोर है, यहाँ पे राइजन से 2 कोर कम है, लेकिन यहाँ पे 12 थ्रेड भी आपको मिल जाएगा। हाइपर थ्रेड इनका सपोर्ट है। प्रोसेसर का जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो है 3.7 गीगाहर्ट्ज़ और बूस्ट में जाता है 4.7 गीगाहर्ट्ज़। 12 MB का कैश भी आपको मिल जाता है, और इसका जो TDP है वो है 95 वाट। तो ओवरऑल एक कंप्लीट पैकेज है अगर आप गेमिंग करना चाहते हो या फिर स्ट्रीम करना चाहते हो। और इसका जो कैश है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप रेंडरिंग करना चाहते हो, 3D वाला कोई काम करना चाहते हो, वो भी सपोर्टेड है। और यहाँ पे आपको DDR4 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक सपोर्ट मिल जाएगा। डुअल चैनल मेमोरी का भी सपोर्ट यहाँ पे है। अप टू 120 GB ये रैम सपोर्ट करता है, तो ये काफ़ी अच्छा है। इंटेल अल्ट्रा एचडी ग्राफिक्स जो है 630, उसको भी ये यहाँ पे इंटीग्रेटेड आपको ग्राफिक्स मिल जाएगा। लेकिन इतना पावरफुल CPU लेके कोई यहाँ पे जो स्टॉक जो GPU है उसको नहीं चलाएगा, मुझे पता है। तो एक्चुअली यहाँ पे आपको जो अल्ट्रा एचडी ग्राफिक्स मिलेगा वो आपको प्रीमियर प्रो में बहुत हेल्प करेगा। मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया है। और जो नया प्रीमियर प्रो है उसका जो हार्डवेयर इनकोडिंग का ऑप्शन है उसमें ये बहुत हेल्प करता है। प्रोसेसर तो हो गया, अब हम आएंगे मदरबोर्ड को लेके। तो मदरबोर्ड हमको ओवरक्लॉकेबल लेना पड़ेगा, क्योंकि हमने 8700 के को सिलेक्ट किया है। तो यहाँ पे मदरबोर्ड मैंने देखा कि गीगाबाइट का Z390 और एलाइट काफ़ी अच्छा एक बजट बोर्ड है। हम लोगों ने जो सिलेक्ट किया है CPU, उसको ये काफ़ी अच्छे से चला सकता है। अप टू 5 गीगाहर्ट्ज़ तक आप यहाँ पे ओवरक्लॉकिंग कर सकते हो, गीगाबाइट ने यह दावा किया है। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो M.2 का स्लॉट होता है 2 मिल जाएगा। उसके साथ साथ जो डीम स्लॉट्स है वो भी 4 यहाँ पे है। तो आप अगर चाहो तो बहुत सारे रैम्स ये यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो। डुअल चैनल मेमोरी भी सपोर्ट करता है। IO शील्ड प्री इंस्टॉल्ड है। और सबसे अच्छा है कि RGB फ्यूजन 2.0 आपको यहाँ पे मिल जाएगा। RGB फ्यूजन 1 गीगाबाइट का एक टेक्नोलॉजी है। अगर आप चाहो तो आपका जो पूरा सिस्टम का जो RGB सेटअप है उसको मदरबोर्ड के थ्रू सिंक कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा एक मदरबोर्ड है और बजट में भी आता है। ओवरक्लॉकिंग की बात करें तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है कूलिंग। तो कूलिंग के लिए हमको एक तगड़ा सा लेना ही पड़ेगा कूलर, क्योंकि हमारे पास जो CPU है उसको हम जो मदरबोर्ड लिया है उससे 5 गीगाहर्ट्ज़ तक अगर ओवरक्लॉक करना चाहे तो वैसा ही कूलर हमको ज़रूरत है। इसलिए मैंने लिया है कूलर मास्टर का मास्टर लिक्विड ML240 RGB TR4। RGB मैंने क्यों सिलेक्ट किया, क्योंकि जो RGB फ्यूजन है मदरबोर्ड में उससे आप इसको सिंक कर सकते हो। आपका जो केस मैं सिलेक्ट किया है वो मैं थोड़ा बाद में आपको बताऊंगा, वो भी RGB है। तो बहुत ही अच्छा एक दिखने वाला सिस्टम आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और कूलिंग की बात करें तो 240 mm रेडिएटर यहाँ पे है। और जो फैन से कूलर मास्टर का मास्टर लिक्विड वाला वो काफ़ी अच्छा होता है, मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस करके देखा है। तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो कूलर है आपका जो प्रोसेसर है उसको काफ़ी अच्छा रखेगा अगर आप ओवरक्लॉक करो तब भी। तो कैबिनेट के बारे में आते हैं। कैबिनेट मैंने यहाँ पे लिया है कॉर्सर का 570X। तो ये एक मिड टावर कैबिनेट है, बहुत ही अच्छा दिखने वाला कैबिनेट है। और इसके साथ साथ आपको अगर आप RGB सेटअप करना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि चारों तरफ जो पैनल्स है सारे ट्रांसपेरेंट है, ऊपर तक ट्रांसपेरेंट है। आपको यहाँ पे रेडिएटर का सपोर्ट आपको 360 मिल जाएगा।
और उसके साथ साथ 2 साल का वारंटी भी आपको मिलता है। अगर आप यहाँ पे कोई फ़ैन एक्स्ट्रा लगाना चाहो तो वो भी लगा सकते हो। आपको 7 एक्सपेंशन स्लॉट्स है फ़ैन के लिए। जो वेट है 10.9 केजी है, तो मटेरियल भी काफ़ी अच्छा है, आप यहाँ पे समझ सकते हो। ATX का सपोर्ट है यहाँ पे, USB 3 सामने है, हेडफोन पोर्ट और माइक्रोफोन पोर्ट भी सामने है, तो काफ़ी अच्छा कैबिनेट है और काफ़ी अच्छा दिखने वाला कैबिनेट है इस प्राइस सेगमेंट में। अगर आप एक 8GB सेटअप करना चाहते हो तो इससे ये काफ़ी परफेक्ट है मैं कहूँगा। और उसके साथ साथ मैंने जो मदरबोर्ड लिया है अगर आप पेयर करो इसको तो काफ़ी अच्छा 8GB फील आपको मिल जाएगा। रैम मैंने सिलेक्ट किया है कॉर्सर का वेंजेंस LPX 8GB का 2 स्टिक्स, क्योंकि हमको डुअल चैनल में चलाना है। 16GB मेरे ख्याल से 2019 में भी इनफ है अगर आप गेमिंग करो या फिर वीडियो एडिटिंग करो या फिर अगर आप स्ट्रीम करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छा मेमोरी है। और वेंजेंस का जो ड्यूरेबिलिटी है वो तो आपको सबको पता ही है, इसलिए मैंने इसको लिया है। SSD मैंने सिलेक्ट किया है वेस्टर्न डिजिटल का 3D NAND 250GB M.2, तो SATA इंटरफेस में चलता है, ये कोई NVMe नहीं है। NVMe का आपको कब ज़रूरत है इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, आपको कार्ड्स में मिल जाएगा। इसमें आपको 5 इयर्स का वारंटी भी मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छा है, अगर कुछ हो तो आपको रिप्लेसमेंट मिल जाएगा। आते हैं पावर सप्लाई में। पावर सप्लाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो कंपोनेंट हमने लिया है पावर सप्लाई बहुत ही मायने रखता है। तो पावर सप्लाई मैंने लिया है RM1000X कॉर्सर का। तो आप अब मुझसे पूछोगे कि 1000 वाट लेके मैं क्या करूँगा। एक्चुअली जिस टाइम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मैंने देखा कि 750X या फिर 850X और 1000X का दाम लगभग सेम ही है, 200-300 रुपये इधर उधर है। तो मैंने सोचा कि 1000X काफ़ी फ्यूचर प्रूफ होगा और उसके साथ साथ कॉर्सर का जो RMX सीरीज़ है वो 10 साल तक वारंटी देता है, तो 80+ गोल्ड का भी सर्टिफिकेशन है, तो मुझे लगा कि 1000 क्यों नहीं। तो दोस्तों अब हम आएंगे मेन कंपोनेंट में जिसका आप लोगों को इंतज़ार था, ग्राफिक्स कार्ड। तो इस बजट में मैंने देखा है कि RTX कार्ड तो हम लोग लेंगे, लेकिन अगर आप और टॉप में जाना चाहते हो तो RTX का एकदम जो टॉप है वो हम यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मेरा जो बिल्ड मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है उसका जो बिल्ड का टोटल जो बजट है RTX का एकदम जो टॉप कार्ड है उसका बजट सेम है। तो यहाँ पे मैंने लिया है गीगाबाइट का GeForce RTX 2070 RX एक्सट्रीम एडिशन, वन ऑफ द बेस्ट लुकिंग ग्राफिक्स कार्ड इन दिस मार्केट मैं कहूँगा। मैंने पर्सनली यूज़ किया है और इसका जो कूलिंग है काफ़ी अच्छा है। 8 पिन डुअल कनेक्टर है यहाँ पे, लेकिन आपको कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है। जो पावर सप्लाई हमने लिया है वो इसको सपोर्ट कर देगा। उसके साथ साथ इसका जो साइज़ है उसके हिसाब से जो कैबिनेट हमने लिया है वो भी काफ़ी अच्छा है। कैबिनेट में ये अच्छे से फिट भी हो जाएगा। अगर आप चाहो तो साइड में एक माउंट लेके इसको शो भी कर सकते हो कैबिनेट के थ्रू, क्योंकि कैबिनेट पूरा ट्रांसपेरेंट है, बहुत ही अच्छा दिखेगा। टोटल 8GB सेटअप है, आपको फ़ैन कंट्रोलिंग मिलेगा, इंडिविजुअल लाइटिंग का काफ़ी अच्छा दिखने वाला है। और अगर आप जानते नहीं हो RTX 2070 का पावर कितना है, आप YouTube में जाके हमेशा देख ही सकते हो। RTX 2070 इज़ वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल GPUs इन दिस मार्केट टुडे। और अगर आप रे ट्रेसिंग ऑन करके गेम भी खेलना चाहो तो आप यहाँ पे कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा। उम्मीद है आपको ये बिल्ड गाइड अच्छा लगा। तो एक्चुअली ये स्ट्रीमर्स या फिर आप कह सकते हो जो वीडियो एडिटर्स है या फिर जो कोर गेमर्स है उन लोगों के लिए बिल्ड है। एक्चुअली यहाँ पे मैंने चीज़ स्किप किया है जो है हार्ड डिस्क। एक्चुअली हार्ड डिस्क मैंने यहाँ पे स्किप किया है क्योंकि जो लोग 1.5 लाख का बिल्ड बनाएंगे उन लोगों को एक कोर परफॉर्मेंस चाहिए। तो कोर परफॉर्मेंस के लिए मुझे हार्ड डिस्क या फिर स्टोरेज में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा। 1.5 लाख का अगर आप बिल्ड बना रहे हो तो मैं कहूँगा, मैं सजेस्ट करूँगा आपको कि आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क यूज़ करो, आप इंटरनल हार्ड डिस्क के साथ मत जाओ, क्योंकि जो बिल्ड है वो काफ़ी पावरफुल है। अगर आप OS रन करना चाहते हो हार्ड डिस्क में 2019 में, वो कोई भी मायने नहीं रखता है OS रन करने में एक हार्ड डिस्क। तो मैं कहूँगा कि इंटरनल हार्ड डिस्क को छोड़ ही दीजिए, एक्सटर्नल कुछ खरीद लीजिए। लेकिन मैं यहाँ पे एक्सटर्नल को मैंने इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि ये कंप्यूटर का कोई कोर कंपोनेंट नहीं है, बस मैं कोर कंपोनेंट में ही फोकस किया है इस बिल्ड में। तो उम्मीद है मेरा रीज़न आप समझ सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर दीजिए, लेकिन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कैसे कैसे मैं इंप्रूव कर सकता हूँ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।